Okay, now today we learn chapter 8, number given in a picture, page number 1818. Okay, now children, before we start, like and subscribe my video. Now we'll start number 1. Look at the picture and write the numbers in numerical as well as word as shown. The first we see your picture, then after we count and write, okay, in numerical form. Now what we do here, for example, first example you can see here, a tens and unit given, okay, column, both column given. Now you can see tens place, how many lines given? 1, 2, 3, 4. One line, how many bits are given? Tell me, count. Now count here, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Now, unit place, how many bits given? 1, 2. 2 bits given? Okay. Now, tens place we can write 4, and unit place we can write number 2. Okay. Now, you can write 42. Total kitna hai 42? To write 42. Same. Tens place, how many strings are given? Tell me. 1, 2, 3, 4, 5. 5 strings are given. 1 strings, how many bits are given? 10. Count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 string, 10 bits. 2nd string, 20 bits. 3rd string, 30 bits. 4th string, 40. And 5th string, 50 bits. Okay? To write here, tens place 5. Now unit place, how much bits? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Write down 6. Total 56. Write down 50 spelling and 6 spelling. Tens place, how many 10 rupees note? 10 rupees note count? 10, 20, 30. 10 rupees 3 notes are given. To count 10, 20, 30. Write 3 unit place. Tens place. And unit place, how much coin given? 1 rupees coin, only 1 coin. Write here 1. Total 31, write 30 and 1 spelling. Okay. Now, same do D1. Tens and unit given. Okay. Now, 1 bunch, how many 6 are given? 10. Second bunch, 20. It means, sub bunch mein aapko 10 hi sticks diye hai, par hume 10 count karna hai. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Tens place which number comes? 7. Write 7. And unit place which number comes? Count 8. How many sticks, single sticks given? 1, 2, 3, 4, 5. Write down 5. Total 7, 5, 75. Write 75 spelling. Again, tens place how much note given? 10 rupees count? 10. 10, 20, 2 notes given, 20. To write here 2. Now, unit place, how much coin given? 1 rupees coin, 2 coins given. Okay. Now, write here 2. Total 22. 22 spelling, write down. Same. Here also, how many lines given? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Now, one line, how many coin, how many circles given? Count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 given. Ab 10 hum count karenge. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Write 9. And unit place, single hum wo circles count karenge. 1, 2, 3, 4. 4. Write down 4. Total 94. Okay, write down 94 spelling. Okay, now number 2. Look at the object, count them and write their numbers in the circle below. So first we see a object given, count and write. Okay, fir wo hum saath mein numbers ko likhenge. Now tens place you can see once how many strings are given. Ek strings mein to abhi aapko pata chal gaya tens beats hai. To abhi hume waise count bar bar karne ki zarurat nahi hai. Hum shortcut idhar use kar sakte hain. Now 1 string 10 bits, तो obviously सब में 10 ही होंगे bits, तो 10, 20 वैसे count करेंगे हम इधर tens में, 10, 20, 30, 40, write here 4, okay, now unit place single bits, तो single bits हम count करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, write here 7, tens place 4, unit place 7, 47,
राइट डाउन इन सर्कल 4747 सेम B1 टेंस प्लेस 10 rupees नोट वन नोट ओनली तो राइट वन यूनिट प्लेस 1 rupees कॉइन हाउ मच 1 2 3 राइट डाउन 3 1 3 13 राइट 1 3 13 ओके नाउ टेंस प्लेस सी अ बंच गिवन येस और नो ओके नाउ यू कैन सी ये क्या है वॉट इज दिस बंच ओके नाउ वन बंच हाउ मेनी मार्बल्स गिवन काउंट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 गिवन येस तो अभी आपको बार बार 10 10 काउंट करने की जरूरत नहीं हम डायरेक्ट काउंट करेंगे 10 10 10 10 20 30 40 50 60 70 80 राइट हियर यू टेंस प्लेस इट एंड यूनिट प्लेस हाउ मच सिंगल काउंट 1 2 3 4 5 6 राइट डाउन 6 टोटल 86 राइट 86 ओके नाउ नेक्स्ट पेज D1 नेक्स्ट E1 F1 डू विथ योर ओन ओके आपको खुद से करना है ये नाउ नंबर 3 रीड द नंबर्स एंड शो द सेम नंबर ऑफ थिंग आपको क्या करना है नंबर्स उधर दिए हुए टॉप पे सी वो नंबर्स आपको रीड करना है और उस हिसाब से आपको टेंस के प्लेस पे कितनी होनी चाहिए और यूनिट के प्लेस में हमें कितना लिखना चाहिए ड्रॉ करना चाहिए ऑब्जेक्ट ओके नाउ 51 तो इसमें कितने टेंस होंगे वन से लेके 10 नंबर में 1 टेंस होते हैं ओके नाउ सेम 11 से 20 2 टेंस 21 से 30 3 टेंस 31 से 40 4 टेंस 41 से 50 5 टेंस 51 से अभी 51 दिया है तो ऑब्वियसली 5 टेंस मीन्स 50 हो जाएगा और 1 यूनिट हो जाएगा येस और नो ओके तो आपको क्या करना है मैंने इधर क्या किया है 5 लाइन स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ की है फर्स्ट ओके नाउ 1 लाइन में 10 स्मॉल स्मॉल सर्कल्स ड्रॉ किए हैं ओके नाउ 1 लाइन 10 सर्कल्स 2 लाइन 10 सर्कल्स 3 लाइन 10 सर्कल्स 4 लाइन 10 सर्कल्स एंड 5 लाइन 10 सर्कल्स टोटल 10 10 कितना हुआ 10 20 30 40 50 50 टेंस येस और नो एंड 1 यूनिट तो 1 सिंगल सर्कल ड्रॉ यूनिट प्लेस अंडरस्टैंड इट इज ईजी बस थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा नाउ बी 2 9 29 ओके नाउ 1 से लेके 10 तक हाउ मेनी टेंस 1 टेंस 11 टू 20 हाउ मच टेंस 2 टेंस ओके तो 20 हो गया फिर क्या बोला लास्ट में 9 बोला इधर तो हमें 9 क्या यूनिट हो जाएगा क्योंकि आगे 2 दे इट मीन्स 20 टेंस 20 नहीं 2 टेंस मीन्स 20 नंबर्स ओके तो 2 लाइन्स ड्रॉ 1 लाइन 10 सर्कल्स सेकेंड लाइन 10 सर्कल इट मीन्स 20 टोटल डन 10 10 20 ओके ना यूनिट प्लेस विच नंबर हाउ मच ड्रॉ 9 सी अ यूनिट प्लेस विच नंबर गिवन 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 सर्कल्स ड्रॉ नाउ सी विन 66 गिवन ओके नाउ चलो यू अभी तो आपको पता चल गया तो अभी हम टेंस के प्लेस विच नंबर गिवन 60 येस और नो ओके नाउ हमें कितना लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा 6 टेंस ड्रॉ करना पड़ेगा 6 लाइन ओके 6 टेंस कैसे हुआ 1 लाइन टेंस सर्कल गिवन 2 लाइन्स 20 3 लाइन्स 30 4 लाइन 50 5 लाइन 6 वेट 1 लाइन कितना है 10 सर्कल 2 लाइन 20 3 लाइन 30 4 लाइन 40 5 लाइन 50 एंड 6 लाइन 60 तो 60 हो गया टेंस पे यूनिट प्लेस विच नंबर गिवन 6 सिंगल सिंगल आपको सर्कल ड्रॉ करना है यूनिट प्लेस पे ओके नॉट डन ओके नाउ नंबर 4th आंसर दोस क्वेश्चन ए हाउ मच इन 2 टेंस एंड 5 ओके तो अभी हमें 2 टेंस एंड 5 तो अभी हमें ये कैलकुलेट करना है तो कितना होगा टेंस के प्लेस पे यू कैन राइट 2 एंड यूनिट प्लेस यू कैन राइट 5 2 5 25 नाउ सी वन यू कैन सी 7 टेंस एंड 3 तो टेंस प्लेस यू कैन राइट 7 एंड 3 यूनिट प्लेस यू कैन राइट 3 7 3 73 हाउ मच इज 4 टेंस एंड 7 येस तो इधर एक्चुअली एग्जैक्टली आपको क्या बोला है मैंने डायरेक्टली आपको बताया है जो नम टेंस के प्लेस पे लिखना है बट इधर एग्जैक्टली क्या बोला है इधर पूछा है आपको ये क्वेश्चंस में हाउ मच इज 4 टेंस एंड 7 कितना होगा 4 टेंस एंड 7 ओके तो आपको पता है 1 टेंस में से 10 होता है 2 टेंस 20 3 टेंस 30 4 टेंस 40 सी अ 4 टेंस बोला है तो हमको 40 लिखना है तो फर्स्ट वी राइट 4 एंड यूनिट प्लेस यू कैन राइट 7 4 7 47 अंडरस्टैंड ओके नाउ डी वन हाउ मच इज 9 टेंस एंड 9
तो यूनिट फर्स्ट वी राइट टेंस प्लेस नाइन एंड यूनिट प्लेस अगेन यू कैन राइट नाइन नाइन नाइन्टी नाइन. नाउ फिफ्थ वन, राइट ईच नंबर इन टेंथ एंड यूनिट्स. ओके, तो आपको नंबर दिया है, वो नंबर आपको जो टेंथ प्लेस पे दिया है वो टेंथ प्लेस पे लिखना है, और जो यूनिट प्लेस पे नंबर दिया है वो आपको यूनिट प्लेस पे लिखना है. अंडरस्टैंड? नाउ 39. ओके, नाउ डैश टेंथ प्लस डैश यूनिट्स. टेंथ प्लेस विच नंबर गिवन? 3, राइट हियर 3. एंड यूनिट प्लेस 9, राइट हियर 9. सी 154, डैश टेंथ प्लस डैश यूनिट. यूनिट प्लेस राइट 5 एंड टेंथ प्लेस राइट 54. नाउ ई वन 26, डैश टेंथ प्लस डैश यूनिट. टेंथ प्लेस राइट 2 एंड यूनिट प्लेस राइट 6. नाउ बी 172, डैश टेंथ प्लस 2 यूनिट. टेंथ प्लेस राइट 7, यूनिट प्लेस राइट 2. 63, टेंथ प्लेस राइट 6 एंड यूनिट प्लेस राइट 3. 94, टेंथ प्लेस राइट 9 एंड यूनिट प्लेस राइट 4. 10 प्लेस राइट 9 एंड यूनिट प्लेस 4. अंडरस्टैंड? ओके, नाउ योर चैप्टर डन, चैप्टर 8 डन. बाय.